जहरीला नहीं है, बिना जहरीला है, नॉन पॉइजनस साफ है। ये काटने से आदमी मरता नहीं है, ये तो अलग है, लेकिन काटता है बहुत देखा है। कहीं पे भी दिखे तो इसको मारो मत। देखने में अजगर जैसा दिखता है लेकिन ये अजगर सांप नहीं है। इसमें जहरीला सांप जिसको रसल वाइपर बोलते हैं उसके जैसा दिखता है, लेकिन वो सांप नहीं है। इसको रेड सैंड बुआ, रफ स्केल्ड सैंड बुआ बोलते हैं। जहरीला नहीं है, नॉन पॉइजनस नहीं है।